ये देखो, ये क्या है? ये तो एक बहुत बड़ा मारुति गाड़ी वाओ। है। ठीक है ना, ये तो बहुत बड़ा मारुति गाड़ी है। यहाँ पे तो हाई रूट भी बना हुआ है। उसके अंदर से ये बड़ा मारुति कार जाने वाला है। देखो देखो, फूल भी खिला हुआ है, पेड़ भी लगाया हुआ है। हाई रोड तो ऐसा ही होता है ना, बीच में से काटा हुआ होता है। वो देखो, हाई रोड से जा रहा है मारुति कार। ये यहाँ पे क्या दीवार आ गया है? ये तो गेट है ये एक। ओ, ये तो गेट है, यहाँ से जाने का रास्ता नहीं है। कहाँ से जाऊँ इधर से? कैसे जाऊँ यहाँ से? ये पहले टिकट दिखाओ, उसके बाद ही जा पाओगे। ओ, ये तो टिकट है। हाँ, ये टिकट है। ठीक है, टिकट। ओके, अब जा सकते हो आप। आपका टिकट मिल गया। तो मारुति कार यहाँ से गेट से बाहर जा रहा है। देखो, धीरे धीरे मारुति कार पार हो रहा है। हाँ, गेट के अंदर से जा रहा है। देखो, मारुति कार ने टिकट दिखा दिया, इसीलिए वो जा रहा है। देखो, गया मारुति कार। वाओ। ये तो एक नागरदोला है। इसको तो नागरदोला ही कहते हैं, यहाँ से झूला भी कहते हैं। कितना तेजी से घूम रहा है। सभी चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक भी करो। ये देखो, यहाँ पे घूम रहा है नागरदोला। कितना तेजी से घूम रहा है, क्योंकि बहुत ही अच्छा है। देखो कितना तेजी से घूम रहा है। झूले से कोई हर कोई घूमता है इसे ऐसे ही। बहुत मज़ा आ रहा है। सभी हाथ ताली दो। बहुत अच्छा है। वाओ। ये तो एक बहुत बड़ा ट्रैक्टर है। ये तो कितना बड़ा ट्रैक्टर है। सभी चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। ये देखो, ट्रैक्टर कितना अच्छा है, कितना बड़ा ट्रैक्टर है। हाई रोड के ऊपर से जा रहा है। ये वाओ। क्या है? ये तो हॉल्क है। हॉल्क तो बहुत ज़्यादा ताकतवर होता है ना। हॉल्क तो बहुत ही अच्छा है। ये हॉल्क वाओ। देखो, ट्रैक्टर चलाने लग गया। कैसे देख लो, सभी हाथ ताली दो। देखो देखो, हॉल्क ट्रैक्टर चला रहा है। ठीक है ना, अभी ट्रैक्टर को चलाने वाला है। देखो, ट्रैक्टर जा रहा है। चुक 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 चुक, ट्रैक्टर जा रहा है। देखो, ट्रैक्टर जा रहा है आगे की तरफ। ये देखो, वाओ। ये क्या है? ये तो थॉर है ना। थॉर भी बहुत अच्छा है। इसको यहाँ पे बिठा देता हूँ। ये क्या हुआ? ये तो आयरन मैन था, ये तो गिर गया। इसको देखता हूँ। ये तो बहुत ही वाओ। अच्छा है। ठीक है ना, ये तो थॉर है। इसको भी पीछे ले लेता हूँ, सबको ले जाता हूँ। चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। देखो देखो, आगे की तरफ जा रहा है। ये क्या है? देखो, ये तो एक वाओ। कैप्टन अमेरिका है। ये कैप्टन अमेरिका भी बहुत ताकतवर है। इसके पास शील्ड भी है, जिसको भी यहाँ पे रखते हैं। वो ये कौन है? ये तो स्पाइडरमैन है। ये तो वाओ। स्पाइडरमैन भी बहुत अच्छा है। इसके पास भी शील्ड है तो एवेंजर का। देखो देखो, इसको भी पीछे रखता हूँ। सभी को साथ लेकर चलता हूँ। अभी देखो, ट्रैक्टर आगे की तरफ जा रहा है। ये तो और एक स्पाइडरमैन है। ये तो बहुत ही अच्छा है वाओ। ना। वाओ, नाइस। सभी चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। इसको भी पीछे ले लेता हूँ। अभी ट्रैक्टर जा रहा है। देखो, ये कौन है? ये तो वाओ। एंट मैन है। एंट मैन बहुत बड़ा भी हो सकता है, छोटा भी हो सकता है। बहुत ही अच्छा है। अभी हॉल्क ट्रैक्टर को लेके जा रहा है। ये क्या, यहाँ पे दीवार आ गया? हो, ये तो गेट है। चैनल को सभी सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। ये देखो, यहाँ पे गेट से पार हो रहा है। कैसे जाऊँ यहाँ से? ओ, यहाँ पे जाने के लिए तो टिकट लगता है। ओ, ये टिकट मांग रहा है। देखो, टिकट दे दो, टिकट दे दो। ओ, ये तो टिकट मिल गया। देखो देखो, टिकट मिल गया। ओके, आप जा सकते हो यहाँ से। अभी आ जाओ आ जाओ आ जाओ, गेट पार कर लो। अभी देखो, ट्रैक्टर गेट पार करेगा। देखो देखो, ट्रैक्टर अभी गेट के अंदर से जा रहा है। देखो, ये बहुत बड़ा ट्रैक्टर है ना। ये भी धीरे धीरे ही यहाँ से जाएगा। देखो देखो, जा रहा है। सभी चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। देखो देखो, ट्रैक्टर जा रहा है गेट के अंदर से। देखो देखो, ये देखो, सबको ले लिया। उसके बाद ये ट्रैक्टर जा रहा है। ये देखो, चला गया हाई रोड के ऊपर से ट्रैक्टर। ये तो एक जेसीबी है। जेसीबी बहुत अच्छा है ना। जेसीबी तो बहुत बड़ा भी है। देखो देखो, जेसीबी जा रहा है हाई रोड के ऊपर से। ये आ गया गेट के पास। गेट के पास आ गया। यहाँ आप कहाँ से जाऊँ? गेट के पास तो जाना पड़ेगा, तभी तो मैं काम पे जा पाऊँगा। जेसीबी तो बहुत मेहनती होता है ना, ताकतवर भी होता है। ये देखो, टिकट मांग रहा है। टिकट दे दो, टिकट दे दो। अभी जेसीबी, ये टिकट मिल गया। देखो,
यह ओके, अभी आ जाओ, गेट पार कर लो। देखो गेट मिल गया है। अभी जेसीपी यहाँ से गेट पार करेगा। सभी चैनल को सब्सक्राइब करो और लाइक भी करो वीडियो को। देखो देखो जेसीपी गेट पर है, ये देखो एक जा रहा है, ये जेसीपी चला गया। ये तो कबूतर है, वो ये देखो जा रहा है, ये जा रहा है, ये जा रहा है, ये उलट गया। तो बहुत अच्छा था ना। ये तो एक बस है, ये तो बस बहुत ही अच्छे तरीके से रोड के ऊपर से जा रहा है, हाई रोड के ऊपर से। देखो देखो कितना अच्छा है ना रोड। रोड तो बहुत ही अच्छा है। देखो पत्थर भी रखा हुआ है, उसके ऊपर से जा रहा है। सभी वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। देखो देखो, हाँ यहाँ पे ऐसा गेट पे आकर रुक गया। अभी टिकट मांग रहा है। देखो टिकट दो, टिकट दो, टिकट दो, टिकट दो। लेकिन ये इसके पास टिकट नहीं है। अब देखो क्या होता है। देखो देखो देखो, ये हाथ निकल कर आया और इसके पास टिकट नहीं है, इसलिए इसको खा लिया। ओ देखो गेट के अंदर से घोड़ा दिखा रहा है, हॉर्स ये ना। देखो देखो चल रहा है घोड़ा घोड़ा, ये तो हॉर्स है। ये तो पुलिस वाला मोटरसाइकिल है। ये भी हाई रोड के ऊपर से जा रहा है। सभी वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो और ताली दो। देखो देखो हाई रोड के ऊपर से ये पुलिस वाला मोटरसाइकिल जा रहा है। पुलिस वाला मोटर बाइक भी जा रहा है। देखो देखो कितना अच्छा है ना मोटर बाइक। ये इधर से आ रहा है। देखो अभी धीरे धीरे गेट के पास आ गया। गेट को पार करना पड़ेगा ना, तभी तो यहाँ से जा पाऊँगा। चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को लाइक करो। सभी जल्दी जल्दी करो। ये टिकट मांग रहा है। देखो टिकट मांग रहा है, टिकट दो, टिकट दो। ये टिकट मिल गया। ओके देखो टिकट मिल, ओके टिकट मिल गया। अभी आ जाओ, गेट पार कर लो। जिसके पास टिकट नहीं होगा वो गेट पार नहीं कर सकता। पुलिस वाले के पास टिकट था ना, इसके लिए, इसीलिए वो गेट पार कर रहा है। देखो ये गया हाई रोड के ऊपर से। ये तो और एक जेसीपी है। जेसीपी तो बहुत अच्छा है, ऑरेंज कलर का है। देखो देखो हाई रोड के ऊपर से किस तरह से जा रहा है। हाई रोड तो बहुत ही अच्छा है, हाई रोड के ऊपर से जा रहा है। देखो देखो ये आ रहा है, ये गेट के पास आ गया। अभी देखो गेट से जाने की कोशिश कर रहा है लेकिन जा नहीं पा रहा है। अभी ये आ गया हाथ, आगे टिकट मांग रहा है, टिकट दो, टिकट दो। ओ टिकट मिल गया, ओके। हाँ अभी गेट पार कर सकते हो। अभी देखो जेसीपी गेट पार कर रहा है। ये देखो इधर से जा रहा है। ओ देखो अभी जाएगा। जेसीपी हाई रोड के ऊपर से ये चला गया जेसीपी की